हाय दोस्तों, टेक्नो सेवी में आपका स्वागत है। आज का जो टॉपिक है उसमें कंट्रोलर है फानुक का। तो फानुक का जो कंट्रोलर है उसमें जो भी कुछ बटन प्लेस किए हुए हैं उनके अरेंजमेंट क्या है और वो कहाँ प्लेस किए हुए हैं, ये मैं आपको बताने वाला हूँ। मैंने जो फ़ोटोज़ निकाले हैं ये रियल ऑन दी कंट्रोलर पे निकाले हैं। अभी देखिए कि जो नए लोग हैं चैनल में आए हैं या वो सब्सक्राइब कर ले मेरे चैनल को, ताकि आपको मैं सीएनसी रिलेटेड वीएमसी रिलेटेड प्रोग्राम्स के रिलेटेड सब कुछ मैं आपको इसमें बता दूंगा। तो देखिए कि कंट्रोलर में कौन कौन सी बटन कहाँ कहाँ प्लेस किए हुए हैं और उनके फंक्शन क्या है, ये मैं आपको सब डिटेल में बताऊंगा। तो देखिए ये पूरा कंट्रोलर है, उसमें आप बहुत सारे बटन दिख रहे हैं। उसमें 3 सेक्शन किए हैं मैंने। ये ऊपर वाला एक सेक्शन, उसमें और उसके नीचे वाला ये सेकंड वाला और ये थर्ड वाला। तो देखिए यहाँ पे जो मैंने दिखाया है फर्स्ट सेक्शन, उसमें ये अरेंजमेंट किए हुए हैं। यहाँ पे ONG XZF MST AW एंड ब्लॉक एंड 0 to 9 तक का यहाँ पे बटन अरेंज किए हैं। उसके बाद बाकी भी ऑप्शन है POS PROG ऑफसेट सिस्टम मैसेज CSTM GR एक्सेट्रा शिफ्ट, ये पूरे बटन हैं। मैं आपको पूरी डिटेल में इसके फंक्शंस नहीं बता सकता, लेकिन एक ओवरव्यू दे सकता हूँ कि ये बटन क्या है, किसके लिए यूज़ कर सकते हैं। जो नए लोग हैं उनको आप ध्यान से देख लीजिए, क्योंकि ये आपके काम आ सकते हैं। जबकि आप डायरेक्टली मशीन पे जाओगे तो आपको दिक्कत नहीं होगी। और जो लोग एसोसिएटेड है विद द CNC मशीन एंड कंट्रोलर एंड VMC, देन आपको तो सब पता है, आप यूज़ कर चुके होंगे ये ऑप्शंस। आपके लिए कुछ नया नहीं होगा, फिर भी आप एक बार चेकआउट कर लीजिए। तो यहाँ पे देखिए वो है, इसके अरेंजमेंट भी ऐसी ही क्यों की है कि आपके मन में सवाल आता होगा कि ये ONG ऊपर XZ नीचे क्यों रखा है। तो इसका सिंपल मीनिंग है, सिंपल लॉजिक है कि प्रोग्राम नेम जो होता है कि वो प्रोग्राम नेम होता है O से स्टार्ट, इसलिए हम O सबसे ऊपर रखेंगे। उसके बाद ज़्यादा यूज़ होता है सीक्वेंस नंबर का, इसलिए N यूज़ करेंगे। G कोड सबसे ज़्यादा यूज़ होते हैं, इसलिए G ऊपर रखा है। XZ जो कोऑर्डिनेट है प्रोग्राम में सबसे ज़्यादा हम XZ का यूज़ करेंगे, इसलिए XZ ऊपर रखा है। यह फीड रेट होता है। ये प्रायोरिटी बेस्ड फंक्शनल कीज़ है जो अरेंज की है। यम का थोड़ा कम उपयोग है, इसलिए यम यहाँ पे दिया है। यस स्पिंडल स्पीड है। T टूल नंबर है। टूल चेंज UW, ये U मतलब X ही होता है टेम्पररी, और Z मतलब W होता है। तो यहाँ पे एंड ऑफ ब्लॉक का एक ऑप्शन है, हर ब्लॉक के लास्ट में एंड ऑफ ब्लॉक का हम यूज़ करते हैं, इसलिए एंड ऑफ ब्लॉक दिया है। और 0 to 9 तक ये बटन दिए हैं। यहाँ पे प्लस माइनस पॉइंट भी दिया है, इक्वल एक्सेट्रा। तो अगर यहाँ पे P मतलब POS में पोजीशन दी होती है कि आपका जो बेड है वो कैसे मूव कर रहा है, उसकी पोजीशन क्या है। तो उसमें एब्सोल्यूट रिलेटिव बहुत सारे आते हैं, सिर्फ मैं ओवरव्यू दे रहा हूँ। इसमें प्रोग्राम का ये जो बटन है PROG, मतलब ये प्रोग्राम खुल जाएगा और फोल्डर खुल जाएगा। OFS ऑफसेट, यहाँ पे आपके वर्क ऑफसेट, ज्योमेट्रिक ऑफसेट, वेयर ऑफसेट यहाँ पे दिए जाएंगे। सिस्टम में सिस्टम की जो फंक्शंस है उसमें दिए जाएंगे। मैसेज जो है, मैसेज इसलिए है कि अलार्म के जो मैसेजेस है वहाँ पे डिस्प्ले होंगे आपको। CSTM और GR है बटन। शिफ्ट का जो बटन है यहाँ ऊपर दिया है। कैंसिल का है, जो कि आपने कोड इंसर्ट किया है उसको कैंसिल कर सकते हैं। इनपुट है, आपको जो भी इनपुट करना है। देखिए कि जब प्रोग्राम हम ब्लॉक बाय ब्लॉक लिखते हैं तो यहाँ पे इंसर्ट करते हैं, ना कि इनपुट करते हैं। और जो भी वैल्यू है सिस्टम में अलग अलग जगह पे आपको इनपुट करनी है तो हम वहाँ पे इनपुट करेंगे, ना कि इंसर्ट करेंगे। यहाँ पे डिलीट का भी ऑप्शन है। अल्टर का मतलब आपको जो कोड हटाना है उसके जगह पे, अल्टर मतलब रिप्लेसमेंट करना है आपको यहाँ पे। और पेज अप पेज डाउन का ऑप्शन दिया है। और 4 4 कीज़ है और वो कीज़
जो कि यूज़ करते हैं हम ऊपर नीचे लेने के लिए, या साइड राइट साइड लेफ्ट साइड। रीसेट का बटन वेरी इंपॉर्टेंट है कि जहाँ मशीन स्टॉप करने के लिए भी यूज़ किया जाता है, और बहुत सारे फंक्शंस हैं। हेल्प, इसमें हम हेल्प ले सकते हैं, कौन सा क्या क्या है कंट्रोलर में। उसके बाद नेक्स्ट हम देखेंगे यहाँ पे, ये दूसरा सेक्शन है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सेक्शन है। इसमें जो भी बटन है जिन पे नाम लिखे हैं वो सारे फंक्शनल कीज़ वो ऑन है, और जिन पे नहीं लिखे हैं वो हम ऑन कर सकते हैं, ज़्यादा फीचर इसमें ला सकते हैं। तो सिंपल ओवरव्यू देता हूँ। यहाँ पे ऑटो का दिया है कि आपका जो प्रोग्राम ऑटो में रन होने के लिए, एडिट हो, प्रोग्राम एडिट करने के लिए MDI, प्रोग्राम को MDI में लेके हम टूल चेंज कर सकते हैं। MDI में लेके एक ब्लॉक हम एग्जीक्यूट कर सकते हैं। उसके बाद रिमोट है, यहाँ पे सिंगल ब्लॉक का ऑप्शन है, जहाँ पे हम एक एक ब्लॉक एग्जीक्यूट कर सकते हैं। ब्लॉक स्किप पे ब्लॉक को स्किप करेंगे। ऑप्शनल स्टॉप है, जबकि M01 हम प्रोग्राम में डालेंगे और ऑप्शनल स्टॉप का बटन दबाएंगे तो आपका प्रोग्राम वहीं पे रुक जाएगा। ड्राई रन ये कभी मत यूज़ कीजिए, मैक्सिमम स्पीड से एग्जीक्यूट होगा, इसमें चांसेस है आपके टूल ब्रेक होने के। MC लॉक है, DRILK है, टीच एक्सेट्रा बटन है। उसके नीचे जो मेन बटन है, मेन बताऊंगा आपको। कूलेंट ऑन है, कूलेंट ऑफ है, कूलेंट ऑन होगा, ऑफ होगा। कुछ ज़्यादा दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे रेफरेंस REF मतलब रेफरेंस होगा, ये बटन दबाओ और आपको X डायरेक्शन यहाँ पे 4 दिए, X प्लस डायरेक्शन दबाया तो ऊपर X में रेफरेंस हो जाएगा, और Z प्लस दबाया तो Z पे रेफरेंस हो जाएगा। Z माइनस रेफरेंस, X माइनस डायरेक्शन, Z माइनस, ये आपके जो टूल है आपका, तो वो मूव होने के लिए टरेट की Z डायरेक्शन में, कौन से जो भी डायरेक्शन है उसमें। यहाँ पे X MPG Z MPG दिया है, मतलब आपका जो टरेट टूल होगा वो मूव होगा किस डायरेक्शन, CNC की बात कर रहा हूँ मैं। टूल मूव होगा आपका X, अगर MPG किया तो आपका X डायरेक्शन में प्लस माइनस हो जाएगा, और Z में MPG किया तो Z। मैनुअल पल्स जनरेटर, MPG मतलब मैनुअल पल्स जनरेटर, मैं आपको दिखाऊंगा वो कहाँ पे है वो। और यहाँ पे X1 X10 X100 X1000, ये कि ये जो स्पीड है कि उस स्पीड से वो फीड करेगा mm पर मिनट। X1 mm पर मिनट, 10 100 1000 एक्सेट्रा। TS आउट, TS इन मतलब टेल स्टॉक इन, टेल स्टॉक आउट। SP ओरिएंटेशन, स्पिंडल ओरिएंटेशन, लुब्रिकेशन, कूलेंट गन जो है, GR लो, GR हाई। उसके बाद रैपिड का जो ऑप्शन है वो रैपिडली मूव होगा टूल हमारा जो है। उसके बाद X प्लस माइनस, Z प्लस माइनस डायरेक्शन, उसमें टूल मूव होगा। स्पिंडल क्लॉकवाइज, स्पिंडल स्टॉप, स्पिंडल काउंटर क्लॉकवाइज, सिंपल मीनिंग उसका है। देखिए नेक्स्ट चलते हैं। यहाँ पे जो कंट्रोलर है उसमें और भी बटन है। साइकिल स्टॉप का है, साइकिल स्टार्ट का है। नीचे लेफ्ट में देखिए 7 नंबर का टरेट स्टेशन है, ये इंडिकेट करेगा कि आपका जो टूल है उसकी अभी कौन से स्टेशन पे है, मतलब टरेट का कितना नंबर है, टूल नंबर अभी चालू 7 नंबर का। चक क्लैंप है, टरेट क्लैंप है। उसके बाद साइकिल स्टॉप, साइकिल स्टार्ट है, इमरजेंसी का बटन यहाँ पे दिखाया है। टरेट इंडेक्सिंग मतलब आपको अगर टूल चेंज करना है, इंसर्ट चेंज करना है तो आप टरेट इंडेक्स जॉग में लेके टरेट इंडेक्स बटन दबाओगे तो वो आप टरेट घुमा सकते हो, उसमें टूल चेंज इंसर्ट चेंज कर सकते हो। उसके बाद चक इन आउट है, यहाँ सिंपल की दी है कि जो कि चक इन आउट करती है। टेल स्टॉक की टेल स्टॉक मूव होगा नहीं होगा ये डिसाइड करते हैं ये की। उसके बाद नीचे रैपिड ओवरराइड दिख रहा है आपको, F0 25 50 100%। ये जब रैपिड में मशीन होगी तो कितने रैपिड में होगी उसमें भी 4 स्टेप्स है। 25% रैपिड में, 50%, 100%। और यहाँ पे हैंड OT रिलीज है। इसके बाद हैंड व्हील जिसको MPG बोलते हैं हम, MPG मैनुअल पल्स जनरेटर बोल रहा था मैं। अगर X MPG दबाया और प्लस माइनस किया तो वो
मैन्युअली हम कर सकते हैं। इसमें पावर दिखाया है ऑन ऑफ। अब मशीन को ऑन करना है तो पावर ऑन कीजिए, मशीन को ऑफ करना है पावर ऑफ कीजिए। ये सिंपल जो 3 पार्ट जो मैंने बताया है फानुक कंट्रोलर के हैं। तो जो नए हैं उनके लिए ओवरव्यू काफ़ी होगा मुझे लगता है। ये पूरा मैंने दिखाया है यहाँ पे कंट्रोलर कैसे होता है। तो यहाँ पे 2-3 बटन हमारे रह गए थे, वो मैं दिखा रहा हूँ। देखिए पार्ट के राइट साइड में, सबसे राइट साइड में मिडल में देखिए ये की दिखाया हुआ है। एक की क्या है कि प्रोग्राम आपको एडिट करना है तो आपको की आउटपुट पे लेनी होगी, तो आप इसमें एडिट कर सकते हो। उसके बाद नीचे है परसेंटेज दिया हुआ है, तो ये है ओवरराइड है कि आपका जो भी स्पीड है, फीड रेट है, ये फीड रेट ओवरराइड है। और राइट वाला जो बटन है स्पिंडल ओवरराइड है, मतलब स्पिंडल आपका कितने परसेंटेज में घूमेगा, 100%। अब ये 100 दिया है तो स्पिंडल 100 की स्पीड में वो चला जाएगा। 110 है मतलब उसकी प्रिस्क्राइब्ड जो स्पीड है उससे ज़्यादा 10% 20% हो सकता है। तो यहाँ पे फीड रेट भी जो दिया है, फीड रेट का बटन ये दिया हुआ है, तो फीड रेट उसमें भी 100% है और 105 110 120 तक हम जा सकते हैं, जितना फीड रेट दिया है उसके ज़्यादा। तो मुझे लगता है कि सब मैंने कवर कर लिया है और इसमें जो भी पूरा डिस्प्ले है फानुक का वो मैंने कवर किया है ऐसा मुझे लगता है। तो दोस्तों देखिए, अगर इसमें भी आपको कुछ सवाल होगी तो आप पूछ सकते हो, लेकिन मैं पूरा वीडियो बहुत लंबा हो रहा है इसलिए मैंने शॉर्टकट में सब कीज़ बताए हैं। आपको अगर फंक्शनल आपको पूरा डिटेल में चाहिए तो मैं वो भी कर सकता हूँ। कमेंट में जानना चाहता हूँ मैं आपको वीडियो कैसा लगा। आपको रियल में वीडियो पसंद आया तो लाइक करना ना भूले और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को, शेयर कीजिए आपके फ्रेंड्स के साथ ताकि उनको भी पता चले कि कंट्रोलर में एक्चुअली क्या क्या होता है। तो लास्ट में थैंक्स फॉर वॉचिंग एंड थैंक यू वेरी मच, बाय बाय।